तो फ्रेंड्स, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme C51 फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। आप एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। और भी एक और इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपके फ़ोन में कहाँ पे मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद आपको सेटिंग को करने के लिए आपको आना है अपने फ़ोन के सेटिंग में। फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे आना है एडिशनल सेटिंग में। देन आपको एसेबिलिटी पे क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको हियरिंग मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको मोनो ऑडियो दिखाई देगा। यह सेटिंग बंद होता है तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका स्पीकर का आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। आपके फ़ोन से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रहा हो, या आपका स्पीकर फट गया हो, या एकदम स्लो आवाज़ आ रहा होगा, तो इस सेटिंग को करते ही आपका फ़ोन ठीक हो जाएगा। तो चलिए दूसरा सेटिंग बताता हूँ, वो और इम्पोर्टेंट है। तो इसको करने के लिए दोबारा एडिशनल सेटिंग में आना है। नीचे डेवलपर ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन इनेबल नहीं करने आता है, अबाउट डिवाइस में जाने के बाद वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना है। मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई देगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है आपके फ़ोन में। तो यह बंद होगा तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपके फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यही दो आपको इम्पोर्टेंट सेटिंग करना है। जब आप इन दोनों सेटिंग को कर देंगे तो आपका स्पीकर से बहुत ही फास्ट आवाज़ आएगा। आपका स्पीकर फटा हो चाहे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।